lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel. हेलो एवरीवन, मैं हूं सौम्य और आप देख रहे हैं आर्ट वाले। जैसे कि आपको पता ही है, हम स्केचिंग सीरीज में डिफरेंट आईज बना चुके हैं, नोज़ बना चुके हैं, लेस बना चुके हैं, ईयर बना चुके हैं। तो आपको बेसिकली अब क्या बनाना सीखना चाहिए, वो है हेयर। तो आज की टॉपिक रहेगी हेयर के ऊपर। तो हेयर कितने डिफरेंट टाइप के होते हैं, राइट। वेव वाले होते हैं, हेयर स्ट्रीट होते हैं, कर्ली होते हैं, वुमन के अलग होते हैं, मैन के अलग होते हैं टेक्सचर्स, राइट, हेयर्स के। तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी अगर आप पोर्ट्रेट को फ्यूचर में बनाते हैं। अगर आपका हेयर करेक्ट नहीं है, राइट, तो वो कैसा लगेगा, राइट, एकदम ऑड लगेगा, राइट। तो आपको रियल क्या दिखाता है पोर्ट्रेट में सबसे ज़्यादा, अगर आपका हेयर हाईलाइटेड है और एकदम रियलिस्टिक है तो वो और भी पोर्ट्रेट का लेवल अप कर देता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो हमको ये देखनी चाहिए कि आज सिर्फ और सिर्फ हम फोकस करेंगे कि हेयर कैसे बनाएं, ठीक है, किस तरीके से उसको हाईलाइट दें, किस तरीके से उसे डार्क लेवल टोन दें, और उसकी वैल्यूज़ कैसे हम एडजस्ट करें, राइट। तो वो देखना आज बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उसके लिए हम बेसिक कौन से टूल्स यूज़ करेंगे, वो है आपका मैकेनिकल पेंसिल और आपकी 5B की पेंसिल और 6B की पेंसिल, ग्रेफाइट पेंसिल आप यूज़ कर सकते हैं बेसिकली। और इरेज़र आप कोई से भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने इलेक्ट्रिक इरेज़र और नॉर्मल इरेज़र दोनों यूज़ किया है। आपको कंफर्ट के हिसाब से आपको क्या है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। स्मूथनिंग पर्पज़ के लिए मैंने मेकअप ब्रश यूज़ किया, आप भी वो कर सकते हैं। टिश्यू पेपर कर सकते हैं, और डिफरेंट स्टम्प्स आते हैं वो भी आप कर सकते हैं। बहुत सारे आपके कंफर्ट क्या है वो आप कर सकते हैं। पर फिलहाल मैंने बेसिकली जो यूज़ किया मैंने वो आपको अभी शो कर दिया। तो हम आज एकदम नया और अच्छा टॉपिक लेकर आए। तो आप इसे स्टेप बाय स्टेप बनाते जाइए, आपको भी बहुत मज़ा आएगा और आपको इतना रियलिस्टिक दिखेगा कि आपको खुद अच्छा लगेगा ये बनाकर। और कभी भी आप पोर्ट्रेट बनाएंगे तो ये बहुत हेल्प आउट करेगा आपको। तो चलिए शुरू करते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस। Start flows into the sky. The sun
said you were rolling for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, but it's just perfect story. You said you were rolling for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just perfect story. When star falls into the sky, the summer